ये एक पेशेंट है हमारे सामने। इनको L4 L5 का डिस्क बल्जिंग है, जिसके कारण वो कमर में दर्द होता है और नीचे पैरों तक पेन जाता है। अब इनका L4 और L5 का हम मैनिपुलेशन करेंगे। सबसे पहले हम बोन को पल्पेट करेंगे। बॉडी रिलैक्स छोड़ो, एकदम रिलैक्स रिलैक्स। सांस अंदर खींचो, सांस बाहर, सांस अंदर, सांस बाहर।